नमस्कार खम्मा घणी हुकुम। मुझे यकीन है अपने लफ्जों पर लोग मेरा चेहरा भूल सकते हैं, पर आवाज नहीं। भगवान श्री कृष्ण के वंशजों की 9वीं राजधानी जैसाणे को मेरा नमन। राम सा पीर की इस पावन धरा को मेरा सलाम। कोविड-19 और कोरोना संकट काल के बाद जीने की नई उमंग और नए जज्बे को मेरा सलाम। वतन अजीज हिंदुस्तान की सरहदों की निगहबानी करने वाले जांबाज जवानों को हमारा सलाम। शोले उगलते तपते रेतीले समंदर